एक मिनट मेरे भाई, तुझे तो यूट्यूबर बनना था ना, क्या हुआ? बन गया यूट्यूबर? ऐसे चुप क्यों हो मेरे भाई, क्या हुआ? ओ अच्छा, व्यूज नहीं आ रहे। क्यों, मैंने सही कहा ना? होता है यार, मेरे साथ भी यही हुआ था। जब मैंने स्टार्ट किया था मेरे भी वीडियोस पे व्यूज नहीं आते थे और मैंने भी डिसाइड किया था कि ये सब कुछ मैं छोड़ दूंगा। लेकिन एक दिन ना जब मैं सो रहा था ना, तब मेरे माइंड में ना एक बात आती है, मुझे तो एक यूट्यूबर भी बनना है और मुझे अपने माँ बाप को प्राउड भी फील कराना है। और उसी दिन मैंने उठ के खुद से ये डिसाइड किया कि लाइफ में चाहे जो भी हो जाए लेकिन मेहनत को रोकना नहीं है। और उसी दिन से मैंने मेरे मेहनत को लगातार जारी रखा और वापिस से वही चीजें शुरू हो गई, व्यूज ना आना, लोगों का हंसना, लोगों का मजाक उड़ाना। लेकिन इस बार मैं कमजोर नहीं था। मैंने मेरे माइंड